बार बार सूखी खांसी आ रही है, रात को कफ रुक ही नहीं रहा, ये सिर्फ आपके लिए हो सकती है। कैपेक्स आरएफ सिर्फ एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो कफ सेंटर को कंट्रोल करता है और एलर्जी और इरिटेशन को कम करता है। इसका यूज होता है ड्राई कफ, एलर्जी कफ, थ्रोट इरिटेशन, रात में बार बार आने वाली खांसी में, एडल्ट्स में 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार, और बच्चों में डोज डॉक्टर डिसाइड करेगा। इसको वेट कप में यूज ना करें, नींद आ सकती है इसलिए ड्राइव ना करें, डॉक्टर की सलाह के बिना लॉन्ग टाइम यूज ना करें। साइड इफेक्ट्स में नींद आना, ड्राई माउथ, हल्का डिजीनेस हो सकता है। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर करना और नेक्स्ट कौन सी मेडिसिन या सिरप चाहिए वो कमेंट में बताना, और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।